जय महादेव भाइयों, आज हम जा रहे हैं तैरने के लिए और हम कम से कम 500 मीटर दूर से नहर में कूदे मीटर और दूर है और फिर हम वहाँ से छलांग लगाएंगे पानी के अंदर और यहाँ से हम तैरते हुए वहाँ जाएंगे उधर। और हम सारी मीटर नहर में उतर गए हैं। तैरने का मजा आ रहा है भाइयों। कम से कम 6.5 फीट पानी है और ये देख सकते हैं। अरे ये सोते सोते जा रहे हैं। तो दोस्तों, हमने 500 मीटर की जो हमने स्विमिंग करनी थी वो हमने कर ली है और अब हम यहीं पर वीडियो को समाप्त करेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।